आज हम बनाएंगे सूजी से कुरकुरे ट्रायंगल्स। इसे बनाने के लिए कढ़ाई में 2 चम्मच तेल डालकर उसमें 1 कप सूजी डालेंगे और 1 मिनट तक भून लेंगे। अब इसमें 1.5 कप पानी के साथ में नमक, ऑरिगेनो, चाट मसाला, चिली फ्लेक्स और गार्लिक पाउडर ऐड करेंगे और इसे लगातार चलाते रहेंगे। थोड़ी देर में गाढ़ा हो जाएगा और कढ़ाई छोड़ देगा, तब इसे अलग बर्तन में निकाल लेंगे। जब ये ठंडा हो जाए तब इसमें एक बॉइल्ड आलू ग्रेट कर लेंगे और मिलाकर 4-5 मिनट तक मैश करेंगे। अब एक जिपर लेंगे और इसे तेल से ग्रीस कर लेंगे। इसमें सूजी वाला डो डालकर फैला देंगे। अब इसे मनचाहे शेप में काट लेंगे। मैंने इसे ट्रायंगल शेप में काटा है। अब तेल गरम करके इन्हें कुरकुरा होने तक तल लेंगे। तैयार है सूजी गार्लिक का कुरकुरा नाश्ता। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।